वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। दोस्तों आज हम खेलने वाले हैं कार गेमिंग और देखते हैं क्या होता है। और वीडियो को अंत में देखने के लिए पूरी वीडियो ज़रूर देखें। और अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी जाकर सब्सक्राइब कीजिए ताकि हमारे आने वाली वीडियो आप देख सकते हैं। तो चलिए देरी ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों हम यहाँ पे आ गए हैं। यहाँ बहुत सारे कैरेक्टर हैं जिन्हें हमें चूज़ करना है और उनके साथ खेलना है। तो चलिए देखते हैं कौन सा हम कैरेक्टर लेते हैं। यहाँ पे हमें बहुत सारी गाड़ियाँ देखने को मिलती है, बाइक, कार्स, लैम्बोर्गिनी और बहुत सारी तरह तरह की। हम ये पहला कैरेक्टर लेके चलते हैं अपनी बाइक पर। तो चलिए चलते हैं। हम यहाँ पे बाइक पे बैठते हैं। 1 मिनट, बैठ गए। अब हम इसको स्टार्ट करते हैं। अब इसने स्पीड पकड़ लिया है 40 का, 45 का, 60 का। तो पूरी फुल स्पीड में जा रही है और ये हमारी पहुंच गई। अरे नहीं, ये तो मोई हो गया। अब हम अपना दूसरा कैरेक्टर लेके जा रहे हैं और ये हमने स्टार्ट कर दिया और अपनी गाड़ी पूरी फुल स्पीड में हो गई। देखते हैं कि ये जा पाता है कि नहीं। आप जल्दी से कमेंट करके बताइए कि जाइएगा नहीं, कोई चीटिंग नहीं। और ये हमारा फाइनली पहुंच गया यार। अब हम दूसरा कैरेक्टर ले लिए हैं और आगे चलते हैं। और ये भी बहुत फुल स्पीड में हो गई है। देखते हैं कि हम इस बाइक को ले जाते हैं कि नहीं। फटाफट कमेंट कर दीजिए। और फाइनली ये बाइक तो हमारी बहुत आगे पहुंच गई। अब हम अपनी कार को ले जाएंगे। अब देखते हैं कार जा पाती है कि नहीं। इसको स्टार्ट कर दिया और इसको ले जा रहे हैं अब अपने इसके एम पर। तो चलिए चलते हैं। अरे अरे अरे, लग रहा है ये तो फंस जाएगी। ओह नो, इसका भी मोए मोए हो गया दोस्तों। अब हम अपनी स्कॉर्पियो के लेके जा रहे हैं। इसको भी स्टार्ट कर लिया। ये पूरी फुल स्पीड में जाती हुई 100 का स्पीड पार हो गया, 150 पार हो गया और ये पहुंच गई। अब हम अपने स्पाइडरमैन को अपनी लैम्बोर्गिनी में ले जाएंगे। देखते हैं कि लैम्बोर्गिनी पार कर पाती है कि नहीं। तो चलिए शुरू करते हैं। लैम्बोर्गिनी बहुत जल्दी यार, लिटरली यार, इसकी क्या स्पीड है, इतनी जल्दी। चलिए देखते हैं। फटाफट बताइए कि पहुंचेगी कि नहीं, फटाफट। और ये भी पहुंच गई। अब हमारे हल्क बाबा को लेके चलते हैं अपनी मॉन्स्टर ट्रक में। मॉन्स्टर ट्रक स्टार्ट कर दिया और ये जाने लगी। जा रही है। यार लगता है ये तो चली ही जाएगी। चलिए इसको स्पीड कर लिया, एकदम हाई स्पीड हो गई। और ये देखते हैं। अरे भाई, मुझे लगता नहीं था ये जाएगा, ये तो चला गया। वाह यार। स्पाइडर बाबा को ले चलते हैं। चलिए चलते हैं। अरे सॉरी, स्पाइडर बाबा बोल दिया, ये तो सुपरमैन बाबा है। चलिए अपने मॉन्स्टर ट्रक में लेके जा रहे हैं इनको, सुपरमैन को। और जा रही है मॉन्स्टर ट्रक। देखते हैं पहुंच पाती है कि नहीं। और ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए अगली वीडियो में आपसे मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय। आपको अगली वीडियो में मिलते हैं।